हेलो दोस्तों, क्या आप भी अपने YouTube चैनल के लिए कॉपीराइट फ्री फनी साउंड इफेक्ट ढूंढ रहे हैं? चलिए मैं आपको बताता हूँ। सिंपली दोस्तों आपको क्रोम ब्राउज़र पर जाना है, वहाँ पर सर्च करना है इंस्टेंट साउंड इफेक्ट। ये मैंने ऑलरेडी करके रखा है, माई इंस्टेंट साउंड इफेक्ट। और यहाँ से आप जैसे चाहें जितने चाहें फ़नी साउंड इफेक्ट देख सकते हैं। देखिए आप तीसरा फार्ट, एनिमी, इतने सारे साउंड इफेक्ट हैं, बहुत सारे यहाँ कॉपीराइट फ्री है। यहाँ पर किसी के ऊपर भी कोई कॉपीराइट नहीं आ रहा। आप अपने YouTube चैनल के वीडियो पर यूज कर सकते हैं। चलो ये भी A few moments later. तो फ्रेंड ये थे कुछ फनी साउंड इफेक्ट YouTube चैनल पर अप्लाई कर सकते हैं। कॉपीराइट फ्री है सारे के सारे। तो यही था दोस्तों, आप यूज़ करिए